आज मैं आपको घर पे सर्दियों से लड़ने वाली चाय बनाना सिखाऊंगी। ये चाय हमारी सेहत के लिए भी थोड़ी अच्छी है क्योंकि हमने इसमें बहुत सारी जड़ी बूटियाँ कह लीजिए या फिर अपनी रसोई में से अपने अस्त्र कह लीजिए सर्दियों से लड़ने के लिए निकाल करके डाले हुए हैं। तो जब भी आपको ठंड लग रही हो तो आप इसको निकाल के पी लीजिए। बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही बनाने में भी आसान है और पीने में भी बहुत टेस्टी है और हमारी सेहत के लिए भी अच्छी लगती है। जब भी आपको थोड़ी सर्दी खांसी हो तो अब ये चाय दिन में 2-3 बार बना के पी लीजिए। यकीन मानिए आपको ज़रूर फायदा होगा, आपको ज़रूर अच्छा लगेगा। तो आइए हम इसको बना लेते हैं। 1 कप पानी, जिस कप के लिए मुझे चाय बनानी है उससे मैंने 1 कप से पूरा लेवल नहीं है, थोड़ा सा कम पानी लिया है। ये इसमें डाल लेंगे 7-8 तुलसी की पत्तियां। इनको अच्छे से ऐसे क्रश करके डालना है, पूरी ऐसे साबुत नहीं डाल देना है। ये तोड़ करके हमने इसमें डाल ली है। अब हम इसमें ये करीब आधा इंच टुकड़ा अदरक का है, इसको अच्छे से कूट लेते हैं। ये देखिए, ये हमारा अदरक अच्छे से कूट गया है। अब हम इसमें इतना टुकड़ा दालचीनी का डाल दियो। 1 कप के लिए मैंने इतना लिया है, आप जितनी क्वांटिटी चाय बना रहे हो आप उस हिसाब से बढ़ाते जाइए। और 1 लौंग, इनको भी हम अच्छे से इसमें कूट लेते हैं। हमारा अच्छे से कूट गया है अदरक, दालचीनी और लौंग। अब हम इसे अपने चाय के पानी में मिक्स कर लेते हैं। ये इसमें मिक्स हो गया हमारा अदरक, दालचीनी और लौंग कुटे हुए। अब हम इसमें पिसी हुई काली मिर्च 1/4 चम्मच या आधी चुटकी डाल लेते हैं। 1 चुटकी डाल लीजिए आप चाहे तो 1 काली मिर्च वहीं पे उसके साथ भी कूट सकते हैं। यहाँ पहले से पिसी हुई थी, मैंने इसे डाल दी। अब हम इसे अच्छे से पकाएंगे जब तक कि पानी आधा ना हो जाए। ये देखिए, ये हमारा पानी पक के करीब करीब आधा हो चुका है। अब हम इसमें 1 टीस्पून चाय की पत्ती डाल देते हैं, या फिर ये आपके टेस्ट पे भी डिपेंड करता है, आपको जितनी डालनी है आप उसमें डाल दीजिए। ये देखिए, चाय की पत्ती अपना कलर छोड़ना शुरू कर चुकी है। देखिए 2 मिनट पकाने के बाद इसने अपना अच्छे से कलर छोड़ दिया। अब हम इसमें ये आधा कप दूध डाल रहे हैं। आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। और स्वाद अनुसार चीनी, मैंने यहाँ पे करीब आधा टीस्पून चीनी डाली है। ये भी टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप मीठी चाय ज़्यादा पसंद करते हैं या फिर कम चीनी की चाय पसंद करते हैं। अब हम इसे यहाँ पे अच्छे से हिलाते हुए खौला लेंगे। यकीन मानिए सर्दियों में लौंग, दालचीनी, अदरक, काली मिर्च की बनी हुई चाय बहुत ही फ़ायदा करती है। यदि हम इसको रोज़ सुबह उठ करके पी ले तो हमें ठंड से भी बचाएगी ये। प्लस मुझे तो जब सर्दी ज़ुकाम होता है तब भी मैं ऐसी चाय बना करके पी लेती हूँ। बहुत ही फ़ायदा मिलता है, गले को बहुत आराम मिलता है। आप चाहे तो इसे एक तरीके से हर्बल टी भी कह सकते हैं। तीन 4 उबाल के बाद अच्छी हमारी चाय बन करके रेडी हो जाएगी। बस हो गई हमारी चाय रेडी। 4 उबाल आ चुका है। हम गैस बंद कर देते हैं और चाय को छान लेते हैं। देखिए परफेक्ट 1 कप चाय बन करके तैयार है। अब आप इसको पीजिए और सर्दियों से अपनी लड़ाई जारी रखिए। धन्यवाद।